Hey everyone and welcome back to the channel. I am your शिवम और आज हम रिव्यू करने वाले हैं बोट के AirDots 311 Pro। तो चलिए बिना समय गवाए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। कुछ इस टाइप से ये आते हैं। Let's unbox it। This is how it looks। इसके बारे में बाद में बात करते हैं। और इसके साथ आती है एक एक्सेसरीज टाइप सी केबल with some extra earbuds and it comes with a warranty card और कुछ user manuals and here you get some sticker। And this is how it looks like। It looks quite premium, काफ़ी लाइट है। अगर इसकी नॉइज़ क्वालिटी की बात करी जाए तो काफ़ी ही अच्छी है। ये कैंसलेशन भी अच्छा है इसका और it looks प्रीमियम। एक ट्रांसपेरेंट केस में आता है। अगर चार्जिंग की बात करी जाए तो इट टेक्स अराउंड 1 hour टू चार्ज और 50 hours का ये पैकअप देता है। बहुत जल्दी चार्ज होता है, बहुत ही प्रीमियम फील देता है। आई होप आपको पसंद आया हो। अगर इसकी प्राइसिंग के हिसाब से बात करी जाए तो ये परफेक्ट प्राइस। अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन। एंड इफ यू लाइक द वीडियो प्लीज डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब टू द चैनल।